आज हम लोग बनाएंगे बैगन का चटनी। और इससे पहले हम लोग टमाटर और इसमें आग में भून लेते हैं, फिर हम लोग इसको अच्छे से पका लेते हैं, फिर इसमें रोटी से के साथ खाएंगे। ये देखो पक रहा है, किसको किसको पसंद है बैगन। अब हम लोग इसको रोटी में खाएंगे। पक गया हम लोग रोटी रोटी और को खाएंगे।